नमस्कार, क्यू एंड एस स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो JOIT का टाइपिंग टेस्ट हुआ है 19 जुलाई 2021, तो उसका क्वेश्चन पेपर है ये। तो देख लो किस तरह से आता है। तो कुछ इस तरह से आ रहे हैं टाइपिंग टेस्ट में। तो ये आज हुआ है 19 जुलाई 2021 को। तो ये उन बच्चों के लिए हेल्पफुल रहेगा जो फर्स्ट टाइम टाइपिंग टेस्ट के लिए जाएंगे। तो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो यहाँ पर। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने सभी फ्रेंड के साथ जो इस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई हुए टाइपिंग टेस्ट के लिए।